हम यहाँ पहली बात सुनो, क्या कहते हैं, ये होम थिएटर हमारे घर में जो हम यूज़ करते हैं उसमें सिंपल सा ये है कि इसमें हमिंग आती है। उस हमिंग को हटाने के लिए सिंपल सा एक लॉजिक लगाया है मैंने। पहले ये देखो कि इसमें आवाज़ जो आ रही है, हमारी जो हमिंग आ रही है वो कुछ ज़्यादा आ रही है, लेकिन इसको लगाने के बाद जो मैंने बना रखा है उससे कुछ % कम हो जाएगी। और जब तुम साउंड लगाओगे तो उसमें बिल्कुल ही नहीं आएगी। जब साउंड बजाओगे तो मैं दिखाना चाह रहा हूँ कैसे करा है। पहले तो मैं स्टार्टिंग में सिंपल तरीके से चलाता हूँ जैसे चलाते हैं। ये मैंने सिंपल चलाया, ऑन हुआ, AUX mode, ये हमिंग आ रही है, ठीक है, सुनाई दे रही होगी, ज़्यादा आ रही है, कुछ ज़्यादा ही आ रही है। उसमें थोड़ी कम आएगी, जो मैं अभी करूँगा, जिसके साथ अभी करूँगा उससे कम आएगी। लेकिन जैसे ही मैं गाना बजाऊँगा, अभी इसमें गाने नहीं बजाएंगे, गाने का अभी हो नहीं पाएगा क्योंकि हम एक ही फ़ोन से कर रहे हैं ये काम। प्लस क्या कहते हैं, अभी हमारे पास एक ही फ़ोन है इसलिए हम एक ही से कर रहे हैं। प्लस मैं तुम्हें बताता हूँ कैसे ये कर रखा है। ये देखो, पहले तो ये सीधे मेन बोर्ड से गया हुआ है अंदर, और ये मैंने एक चार्जर लगाया है। इससे क्या है कि इसमें डबल ट्रांसफर हो जाएगा। ये सिंपल ब्लूटूथ को देगा। ब्लूटूथ की क्या है, ब्लूटूथ से ये आवाज़ बनती है इसके अंदर जाके, ठीक है। सिंपल सा इसका लॉजिक है कि इससे आवाज़ इसके अंदर बन रही है। अब मैं इसको हटाने जा रहा हूँ। अब मैं डायरेक्टली इससे करूँगा जो मैंने बना रखा है। ये दोनों लिए, यहाँ पे चार्जर का कनेक्टर लिया मैंने एक, इसको निकाल देता हूँ क्योंकि फिर ये प्रॉब्लम करेगा। और ये मेरा ब्लैक का ब्लैक नहीं है, इस पर थोड़ा सा उल्टा है। अब अपने इसमें देख लेना प्लस माइनस किधर है ब्लूटूथ के, उसमें प्लस माइनस देख के इसको लगा देना। और इसे लगाने के बाद इसकी जो केबल है जो मैंने यहाँ बना रखी है, इसी केबल को चार्जर के अंदर लगा देना। सिंपल सा लॉजिक है कि इससे हमिंग कम हो जाएगी। ये मैंने गुजरा 1 मिनट, घुस गया, ठीक है। और यहाँ मेरी एक साइड वायर निकल गई, और इस वायर को मैं वापस ही लगा रहा हूँ अभी 1 मिनट। फिर उसके बाद उसको मैं प्ले करके दिखाऊंगा। वो प्ले क्या करूँगा, इसमें थोड़ी सी वायर खराब होगी, फिर वो छील भी। देखो ये वायर मैंने वापस जोड़ दी है। अब मैं इसके साथ इसको हमिंग दिखाता हूँ, इसकी हमिंग कितनी कम होगी। ये मेरा ब्लूटूथ हुआ, आप देखो इसकी हमिंग और पहले की हमिंग में और अब की हमिंग में आपको पता भी नहीं चल रहा होगा कि इसमें हमिंग आ रही है, लेकिन इसमें हल्की हमिंग रहेगी, बहुत नॉर्मल, वो तुम्हें पता नहीं चलेगा। तुम साउंड बजाओगे तो बिल्कुल आवाज़ साउंड आएगी, लेकिन क्लियर साउंड आएगी, लेकिन हमिंग 1% भी नहीं आएगी, ठीक है। और अभी कैसे बनाया ये बता देता हूँ। सिंपल सा है, कुछ ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये मैंने एक चार्जर लिया जो हमारे घर में आते हैं, 1 एम्पेयर का चार्जर लिया, उसमें 5 वोल्ट निकल जाता है। ये तो पता ही होगा, 5 वोल्ट समथिंग चाहिए होता है उसकी बोर्ड को एम्पेयर के। ये ऑन है, इसको मैं ऑफ कर देता हूँ पहली बार तो ठीक है। यहाँ पे से मैंने एसी के लिए डायरेक्ट इसमें एसी दे दी, चार्जर के अंदर एसी से लेके यहाँ से यूएसबी ले ली। अगर तुम चाहो तो उसको डायरेक्ट डाल दो अंदर माइनस प्लस लेके। अब जो है ये ब्लूटूथ की प्लस और माइनस लेके मैंने यहाँ से यहाँ डायरेक्ट डाल रखी है। इस वजह से मेरा ये सीधा सिंपल सा मेरे बोर्ड में करंट सीधे जा रहा है, जबकि इस बोर्ड से हट के इस बोर्ड की वजह इससे करंट जा रहा है मेरे ब्लूटूथ के अंदर, ठीक है। और तब जाके मेरी ये हमिंग हटी है। यही चीज़ मैं तुम्हें दिखाना चाहता था कि हम हमिंग इस तरीके से हटा देते हैं। ये घर का जुगाड़ है सिंपल सा। पॉज करते हैं।